क्या हाल चाल और वेलकम बैक टू एन ए वीडियो भाई। आज है समर सीज़न और समर सीज़न का आगाज़ हो चुका है। आज एपिसोड 2 गाइस और हम जा रहे हैं बाहर हवेली पे आपको दिखाने गंदम कैसे काटी जाती है भाई, और साथ में लेके जा रहे हैं रोटियां गाइस। फुल देसी माहौल होगा, ठीक है। बाकी धूप ज़्यादा है यार, चलो यार कल बनाएंगे वीडियो, आज मैं घर जा रहा हूँ। बाय बाय। ये लाजमी लेके जानी है, हम इसको उठाने आए हैं, ये जा नहीं रहा, ठीक है भाई, इसको लाजमी लेके जाना है। तू ना गया कसम ना, तेरे ठंडा पानी डोल देना मैं सारा, जल्दी उठ यार, ना आगे आए होंगे यार दादी दोबारा तो भाई मान गया लड़का, मान गया, इसको भी भाई धूम में काला करेंगे। लेट्स गो मास्टर। ये देखो ये कपड़ा लो जी, ये लड़का भी तैयार हो रहा है जंग के लिए, यहाँ पे तैयार हो रहा है। ऐसे होते हुए है अभी हम 2 गुटियाँ लेने वाले हैं। तो धूप बड़ी है, काला हो जाऊंगा भाई। ये देखो ये गंदम इतनी को तो काट भी दिया दादा अबू ने, चाचू ने, और भाई हम आ चुके हैं। धूप बहुत ज़्यादा है। अभी मैं जा रहा हूँ हवेली पे वापस, क्योंकि भाई मुझे दादा अबू ने कहा है कि भाई तू पहले जाके देख क्या कि भैंस और भैंस की बेटे जो हैं, जो आर्थर और लिली हैं, क्या वो धूप में है या छाँव में। अगर वो धूप में है तो उनको भाई छाँव में करके आओ। तो भाई जब मैं हवेली पे जाऊँ प्लस कट्टे के बहाने मैं आ चुका हूँ घर पे वापस, और मुझे चाहिए एक चश्मा और साथ में ग्लव्स। भाई बहुत ही ज़्यादा धूप है भाई, खतरनाक सी धूप है। सब कुछ प्रोग्राम वर्जन है, इसलिए भाई मैं घर आया हूँ, चश्मा लगा के फिर जाऊँ। आई एम गुड टू गो, यानी कि अभी थोड़ा दौर चेंज है, तो भाई चश्मा लगा के गंदम काटने का मज़ा ही कुछ हो रहा है। अभी लगा के देखना। लेट्स गो, अभी चलते हैं वहाँ पे वापस। यहाँ से ग्लव्स ढूंढ रहे हैं हम, जो कि मिल चुके हैं बट मेरे सेवल के मिल नहीं रहे, मेरे साइज़ के। मिल गए छोटे हैं, मर गया भाई, ग्लव्स नहीं मिले। चलो छोटा की बाइक मैंने यहाँ पार्क कर दिया है, अब हम जाएंगे गंदम काटने। लेट्स गो गाइस। सूरज भाई बहुत ज़्यादा तेज़ है, मैंने आंखों के लिए शेड, मुंह के लिए कपड़ा, बट जो मेरे हाथ हैं भाई और पाँव हैं भाई वो मैं ढकना भूल गया हूँ। देखो ये चप्पल जूता है, और भाई हाथ पाँव में ग्लव्स होने चाहिए थे, बट वो नहीं है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, अभी हमसे जितने हो चुके हैं भाई, हमारा किला कहाँ तक है, वहाँ तक ही है भाई। बट ये देखो हाय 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 सोना भाई, समर सीज़न का बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। और भाई मैं भी जाके फसल कटवाता हूँ, उनको गंदम कटवाता हूँ भाई, ठीक है। पंजाबी होती है तो तुम दस्तार की करने में ऐसी। बाकी यार फिलहाल चलो वहाँ पे जाके मिलता हूँ, और भाई गंदम काटते हैं अपनी। लेट्स गो। कैसे मस्त तरीके से लगा हुआ, मेरी तबीयत ख़राब है तो गाइस ये देखो ये सारी कट चुकी है, ये देखो, यानी कि 2 1 कितने को हथियार मिल चुका है मुझे। और शुरू करते हैं भाई, यहाँ से नहीं, ये वहाँ से शुरू करते हैं जहाँ पे ना ज़ाहर लगा हुआ है। ये देखो इसके साथ बैठता हूँ। अभी हमने बस ये इसको काट के ना, इस चीज़ को पूरा काट के, तो भाई ये 2 कनाला हो जाएंगे, यानी कि 8 कनालों का पूरा। कितने कनाले तो किला होता है, 8 कनाले तो किला होता है। अगर ये फिर 2 कनाला हो जाएंगे हाले, बस दोबारा भी नहीं होना। तो ये देखो इतनी प्यारी प्यारी गंदम बह ना यार, तेनू की है, तेनू की है। मैं दस तो लवा ऑडियंस नूं किवें कनक वड्डी दी, पहले उन्होंने तरीका वहाना गए जैसे काटते हैं। देखो अगर ये खड़ी होती जहाज साहब फिर मज़ा आना था। आहो फिर सही तो होना तो धक्का लाने का धक्का ही चल रहा है। ऐसे काटते हैं गाइस, चलो मैं भी काटता हूँ। गाइस अब मैं क्या कर रहा हूँ, अभी भाई एयरबड्स लगाए हुए हैं, तो मैंने कहा तू अपने मोबाइल से कनेक्ट कर ले, मैं अपने से कर लेता हूँ। जहाज वहाँ पे कर रहा है और मेरा यहाँ पे कनेक्ट है, इसलिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, वरना मैं काट रहा था भाई गंदम, ठीक है। ये भाई वंगार निकालने हैं आगे वहाँ पे हवेली पे जाके ना आपको समझाता हूँ वंगार फुल डिटेल में कि वंगार क्या होती है, ठीक है। अभी हमने ये जो कनाल का थोड़ा सा हिस्सा रह गया ना, इस टोटे को बस क्लियर करना, फिर हमने चल जाना हवेली पे, वहाँ पे बैठ कर रोटी खाएंगे, फिर शाम को आके बाकी क्लियर करनी है। तो गाइस अभी गंदम काट लूँ। तो गाइस वाटर ब्रेक, और मतवाज किया, बरसात में चस भी आ रही है, ठीक है। और ये जो सबसे कामा बनता है ना, इसने एक आने का काम नहीं किया सिवाय इसके। ये देखो
दिख रहा है? नहीं दिख रहा होगा तो गाइस मैनू ही दे दो पानी ही मुक गया आई तो मैं चलो गाइस फिर से शुरू करते हैं। ये पूरी ख़त्म करनी है वहाँ तक ना, वहाँ तक वो वहाँ पे बनना है, वहाँ तक ख़त्म करके फिर हमने जाना है तारी पे। चलो धूप है और पानी को ठंडा करने के लिए भाई देसी जुगाड़, नीचे ज़मीन ऊपर ये भाई हमारी गंदम के जो पिछले वाले कदम हैं उनका साया और सीधा पानी नीचे आया। ज़्यादा सा वहाँ पे काट रहे हैं और भाई मैंने लिया वाटर ब्रेक और मैं बैठा हूँ यहाँ पे गाइस। आए बस होगी यार। चलो पानी पीते गाइस, लेट्स गो। गिरा है इसमें, इसको निकालना पड़ेगा। यार साफ है मेरे पास, जो मर्जी समझो तुम। ओके यहाँ पे लंच ब्रेक, ठीक है। ये थोड़ी सी रह गई है भाई, बस इतनी सी रह गई है, बाकी सारी ख़त्म हो गई है। अभी ना लंच ब्रेक हो गई है, सारे वहाँ पे गए चले और हम भी जा रहे हैं भाई छाँव में, ठीक है। घर जाएंगे भाई नहा धो के एकदम फ्रेश हो गए भाई। और मेरा चश्मा कैसा लग रहा है बताओ कमेंट में भाई, बड़ा ज़्यादा मज़ा आता है। बाकी यार बहुत ही ज़्यादा मेहनत का काम है, ठीक है। इतनी आसान कोई नहीं है भाई ये लेटी हुई कनक को काटना। वैसे तो कहना इन्वर्टर एडा सौखा नहीं है, बट थोड़े वास्ते इसको काटना इतना आसान नहीं है गाइस। तो अभी सारे उस छाँव में हैं, हम भी जा रहे हैं उस छाँव में, ठीक है। ये अभी तैयार नहीं हुई गाइस, और ये पछेतरी है ना इसलिए पीछे, यानी कि पीछे से लगाई गई है, पहले वो लगी है वो तैयार हो गई है। और भाई आज के यही मैंने दिखाना था कि कनक को गंदम को कैसे काटते हैं, मैंने को सारा सीन दिखाया। इसके बाद काट के भाई दूसरा स्टेप होता है कि इसको गठरियों में तब्दील करें, उसमें भाई इसको तब्दील किया जाता है। फिर भाई तीसरा स्टेप होता है भाई इसको ट्राली में लोड करना, ठीक है। और चौथा स्टेप है इसको कुतर के भाई दाने निकाल लेना, तूड़ी अलग हो जाती है, वो सारे स्टेप दिखाऊंगा। फिलहाल तो भाई आज के स्टेप में बस हो गई है, ठीक है। और अभी फ़िलहाल मैं दिखाता हूँ कि कहाँ बैठना है। आपने बड़े बड़े ग्रास देखे होंगे, बट आपको मैं दिखाऊंगा देसी ग्रास। लेट्स गो ग्रास। और ये देखो, इसको मैं ज़बरदस्ती उठा के लाया हूँ घर से, और इसकी हालत देखो कैसे मुंह बनाया हो इसने, है। और अभी हम यहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं गाइस, ठीक है। कत भी लड़ रही है, सारा कुछ हो रहा है। इसके बाद क्या करना है, थोड़ी सी गंदम और काटेंगे, फिर हम जाएंगे आने, फिर बस सभी रोटी खाता हूँ भाई, मैंने तो भूख लग रही है। बोतल ले आते हम, आज देसी मक्खी कहाँ से आ गई। चल रोटी खाएंगे, रोटी टाइम गाइस, रोटी टाइम। तो इसे रोटी खाऊंगा, फिर एक झुट्टी लगाऊंगा, फिर घर चले जाऊंगा गाइस। तो लेट्स गो रोटी खा लें गाइस। सलाद रायता मक्खी तेरी ये करी है, करी पकौड़ा टिक्की मक्खी मक्खी। चलो यार भाई थोड़ी मक्खियाँ तो होती हैं, इग्नोर मारो, बाकी रोटी खा लूँ। हमें मिल चुका है छुट्टी। ये देखो ये सारी हुई पड़ी है यहाँ पे मलिया मेट, यानी कि सब काट दिया हमने, ठीक है। पंजाबी में समझाना होता तो मैं आपको इजीली समझा देता था कि यहाँ पे क्या हुआ है, ठीक है। फिलहाल तो मैंने ये दुपट्टा ओढ़ लिया और अब हम सीधा जा रहे हैं ट्यूबवेल पे नहाने, ताकि हम नहा के फ्रेश हो के फिर घर जाएँ और घर जाके पैगाम दें चाचू को के आएँ और भैंसों के लिए चारा कुतर दें उतनी देर तक। और तब तक मैं रेस्ट कर लूँगा और भाई फिर आपको दिखाऊँगा इसका दूसरा पार्ट, यानी कि समर एपिसोड 3 में शायद और मज़ा आए, 4 में और मज़ा आए, 5 में और मज़ा आए, मज़ा चलेगा, ठीक है। मैं और जाहिद अब निकल चुके हैं सीधा ट्यूबवेल के लिए, ठीक है। चुनियाँ ऐसे उड़ी हुई हैं जैसे ना पता नहीं हम लड़कियाँ हैं, बट यार ये सूरज बड़ा ही ज़्यादा ना तपिश फेंकता है इस टाइम। 12 बजे हैं 12 और हम आए हैं 9 बजे के। ओ पता लगता है ना कुछ चीज़ खड़ी हुई है, ठीक है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हम भी लेंगे बहुत ही बड़ा ट्रैक्टर, कहीं एक नहीं पूरे 10 ले लेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह देने चाहे तो 100 भी दे सकता है, बाकी हम 10 मांगते हैं 10 देगा, ठीक है। और अभी सब रेस्ट पे हैं, सब खाना खाने गए हुए हैं, बट हमारी फैमिली नहीं गई। फिर से फ्रंट कैमरा ऑन हो गया भाई। हम पहुंचने वाले हैं ट्यूबवेल पे और हम पहुंच गए गाइस। मैंने तभी कैमरा ऑन किया जब हम पहुंच गए। देखो ट्यूबवेल चल रहा है और भाई अब हम नहाएंगे फुल मज़े से, ठीक है। क्योंकि भाई नहाना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि नहाए ना तो भाई गर्मी लगती रहेगी, गर्मी का इलाज है नहाओ भाई। एकदम से गर्मी आ गई है, एकदम से गर्मी ने हालात बदल दिए, इतना रोटी शामें दिए, जज्बात बदल दिया। अब हम नहाना ज़रूरी हो गया भाई, क्योंकि नहाएंगे नहीं तो गर्मी लगेगी। और लम्मा जी जा रहे हैं और मैं भी इनके पीछे जा रहा हूँ। हम दोनों नहाएंगे भाई एक दूसरे से लिपट के। और भाई ये नहीं होगा, बट हम नहाएंगे लाजमी। कैसा पानी है यहाँ पे, वाह भाई। शर्ट उतारते हैं और नहाना शुरू करते हैं। नहाना है ना, क्यों हैं?
तो नहा बार करके आ चल। अच्छा तो यार ये प्राइवेट जा रहे तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करते हैं यहाँ पे। चलो करके वहाँ वो तेरी मेहरबानी। चलो भाई समझ रहे हो समझ रहे हो आप समझ रहे हो ना। क्या नहाना कैंसिल हो गया, कहता गर्म पानी है बट मैं तो नहाऊंगा यार, चश्मा लगा छाल ना मारी। अरे कमेटी ले ओए ने गवा दी जे। अरे बैग लो चले लाम के ले हम अरे यार निकली होगी अरे पानी नहीं तो गाइस प्रोग्राम मर गया पहली डुबकी में चश्मा गाइस मैंने 200 का लिया था गाइस 200 का ढूंढ के लाता हूँ मैं। ओह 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 कुछ नहीं तो फाइनली मिल चुकी है मुझे चश्मा। हाय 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 बहुत मजा आ रहा है। चले फोटो की फोटो। हम नहा के वापस जा रहे हैं घर को गाइस। और अभी क्या करना है, अभी घर जाके रेस्ट करेंगे गाइस, ठीक है भाई। बड़ी ज़्यादा तेज़ धूप है, मुझे बहुत ही ज़्यादा करारी करारी धूप दिख रही है। मैं आपको एक मशवरा देना चाह रहा था भाई, अभी हम सब फार्मर्स की, किसानों की, सब भाइयों की, यानी कि सब गांव वालों की भाई फसलें तैयार है। मैं मेरे गांव की बात नहीं कर रहा, मैं सारे गांव की बात कर रहा हूँ, मैं सारे शहरों की बात कर रहा हूँ जहाँ जहाँ पे गंदम लगी हुई है। तो काइंडली परहेज़ करें। कोई भाई सिगरेट पीता है तो भाई वैसे तो पीनी नहीं चाहिए, अगर कोई पीता है तो भाई उसको ज़्यादा चुल होती है पीने की। अगर वो पीता है तो गाइस वो भला क्या करेंगे, वो भाई सिगरेट का ना जो होता है शेल शुल, वो भाई फसलों की तरफ ना फेंका करें, उसको बुझाए जितनी कोशिश हो जाए, उसको पैर से मसल दे, ठीक है भाई। क्योंकि अगर इसमें एक बार आग लग गई ना ये फसल में, एक तो किसान जिंदो जी मर जाता है, ठीक है पंजाबी में समझाना, जिंदो जी मर जाता है। बाकी फिर इस आग को काबू करना इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है कोई तोड़ नहीं है फिर इसका भाई। इस इतनी देखो मुड़मनी सी कनक है, ठीक है, और इससे भाई इसको आग से बचाना इम्पॉसिबल हो जाता है। तो काइंडली प्रेज़ करें, कोई भी आग जलाए तो फसलों के पास ना जलाए, और कोई भी सिगरेट पिए तो भाई ऐसे किसी फसल के पास या फसल में ना फेंके, ताकि यार ये फसलें बच सकें। तो यही मैंने मैसेज देना, पब्लिक सर्विस मैसेज। बाकी आई होप यू एंजॉय द वीडियो। बाकी मिलता हूँ कल किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। समर सीजन में मज़ा आ रहा है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ओका बाय फिर। देखो ये सोया हुआ है कितने मस्त से। वीडियो तो ख़त्म हो चुकी है, मैंने कहा आपको डायनो दिखा दूँ, काफ़ी ज़्यादा दिन हो गए डायनो नहीं देखा।